सो यो व्हाट्स गाइस, कैसे हो आप लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम वीडियो। तो भाई आज की इस वीडियो में खेलने जा रहा हूँ सबवे सर्फर्स। तो लेट्स गो। शायद हो चुकी है अपनी गेम। भाई वैसे सबको पता होता है क्या ये एकदम वही ठीक कहते हैं उसे, बढ़िया वाली गेम है ये। ओके लेट्स गो। देख मैं स्कोर कितना बनाऊंगा भाई, तुम लोग गेस करो कमेंट में। अभी मुझे तो पता नहीं कितना बनाऊंगा, बस ज़्यादा नहीं इतना बनाऊंगा। तो तुम लोग कमेंट में गेस करो। भाई साहब अब तक तो मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैं खेलता ही बहुत अच्छा हूँ हर गेम, देखा ही होगा। चलो ओवरबोर्ड ले लिया है। ओह माय गॉड मैं बच गया। भाई आई एम वेरी प्रो। देख रहे हो क्या खेलता हूँ। अरे यार यस लेट्स गो। जंपिंग झपाक, राइटिंग लेफ्टिंग, नीचे डाउनिंग ही होता है गेम में। वही भाई साहब let's go, let us go, go. Oh my god, भाई साहब मैं मर चुका। Oh let's go. Oh shit, शीशा। मैंने कुछ नहीं किया, किसी ने कुछ नहीं देखा। देखा तुमने। ओके लेट्स गो। मैंने भी कुछ नहीं किया था। ओके मतलब क्या बोलूं मैं, तारीफ बोलना बहुत ही ज़्यादा कुछ ज़्यादा ही ओह माय गॉड भाई साहब मैं इतना प्रोगिरी हूँ। मैंने एक भी बार इसमें चीटिंग ना मैंने की तो दी नहीं अच्छी देते हैं। ये तक स्कोर बना दिया मैंने, मैं देख भी नहीं पा रहा स्कोर बोर्ड यार जो भी है। पूरी बॉल अरे ये क्या है भाई, चलाओगे जीता लेने की कोशिश कर रहा हूँ। हाई स्कोर तो वेट नहीं कर पाऊंगा। मेरा हाई स्कोर है 87,000। क्या नाम है, खेलता हूँ अच्छा यो। ये ओ भाई आय हाय यार क्या था, मैंने कुछ नहीं किया दोबारा से।
अच्छा खेल रहा हूँ। Oh my god, so good, so pro. Let's go. Okay. Oh, what? Stop. Yeah. Yep. Okay. Oh yeah. मेरे coins 1000 हो गए। मैंने देख लिया एक झटके में। Oh, तुक्के में। Oh भाई। No. Jump कर सकता है? यार वो बहुत अच्छा खेल रहा है। आई थिंक मेरा 48,000 कुछ स्कोर हो गया है। और चीटिंग तो भाई करी नहीं। ना 3 कीज तो मैंने 3। पता नहीं वो मैंने तब तक कोई किसी और ने दी होगी। यार मेरा हाई स्कोर बीट करना है। अगर हो जाए तो अच्छी बात है। नहीं हो पाया यार। ओ भाई फिर भी हाँ ओके डब्बा ओपन कर लिया। की मिल गई जिसको मैंने बिल्कुल नहीं किया था। ऐड। ओ माय गॉड चलो कैंडी क्रश देख लो तुम थोड़ी। चलो हो गया बस खत्म। चलो बट फिर भी मैंने हाफ सेंचुरी तो मारी थी 51,000। लेट्स गो। तो इसी बात पे हाफ सेंचुरी मारनी थी तो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो जल्दी से। और ना बोर्ड्स में मुझे ये वाला बोर्ड चाहिए तो इसके लिए मुझे चाबियाँ देनी पड़ेगी। तो मुझे चाबियाँ भी चाहिए। मुझे बोर्ड चाहिए इसलिए मुझे चाबी चाहिए और ये तो इसमें मिलेगी। लॉगिन 20 times to get red velvet. Okay. और ये क्या है? मच्छी। मुझे ओवरबोर्ड देखना है अच्छा। ओके तो आज की इस वीडियो को लेता है मिलते हैं वीडियो तब तक गुड बाय एंड प्लीज सब्सक्राइब।